सो वेलकम बैक टू अ न्यू ब्रांड वीडियो। तो भाई आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ 15 प्लस यूजफुल साउंड इफेक्ट्स जो काफ़ी ज़्यादा क्रिएटर यूज़ करते हैं और पर्सनली मैं खुद भी इन्हीं को यूज़ करता हूँ। और जब आप इन साउंड इफेक्ट्स को अपनी वीडियो में अप्लाई करोगे तो आपका वीडियो देखने में काफ़ी प्रोफेशनल लगेगा। जैसे आप अपनी वीडियो में एडिटिंग के टाइम पे कट लगाते हो, ट्रिम करते हो, तो वहां पे आप ट्रांजिशन यूज करते हो। और अगर आप साथ साथ साउंड इफेक्ट भी यूज करोगे तो आपका वीडियो दिखने में काफी प्रोफेशनल लगेगा, अट्रैक्टिव लगेगा। तो इस वीडियो में आपको 15 प्लस साउंड इफेक्ट्स बताने वाला हूं और हम बिल्कुल फ्री होंगे, कोई कॉपीराइट का मसला नहीं आएगा और इनको आप ट्रिम वगैरह करके यूज कर सकते हो, अपनी वीडियो पे अप्लाई कर सकते हो। और मैंने हर साउंड इफेक्ट्स के सेंटर में 1 से 2 सेकंड का गैप रखा है ताकि आप इजीली इन्हें ट्रिम कर सको और अपनी वीडियो में यूज कर सको। तो इस वीडियो को डाउनलोड करके ट्रिम करके अपनी वीडियो में आप इन साउंड इफेक्ट्स को अप्लाई कर सकते हो, यूज कर सकते हो। तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखते रहना। वीडियो पसंद आए तो एक लाइक कर देना और इस चैनल पर नए हो सब्सक्राइब करके घंटी के बटन को जरूर प्रेस कर लेना। तो यहीं से वीडियो को स्टार्ट करते हैं।